नमस्कार अंकल जी। हाँ जी, राधे राधे प्रभु जी। राधे राधे जी, कैसे हो? आनंद में मंगल में प्रभु जी। ठीक है जी। हमने काफी लोगों से तारीफ सुनी आपकी, जय हो। पूरा इंडिया घूम लिए कि जी आप बेहतरीन बेहतरीन खिलाते हैं, आमलेट्स वगैरह, और आपकी चाय के बड़े लोग शौकीन हैं। जरूर जरूर प्रभु जी, जरूर। तो एक ना आपके फ्रेंड्स आमलेट की काफी तारीफ सुनी हमने। वेरी गुड जरूर प्रभु ठीक है जी। हाँ जी, तो एक तो जो आपकी बेहतरीन चाय है ना, कुल्हड़ वाली, सुना मैंने। हाँ जी, एक आप वो हमारे लिए रेडी करिए, ठीक है। और एक फ्रेंच आमलेट की मेकिंग दिखाइए एक बारी। ठीक है जी। और सबसे पहले आपका नाम जान सकता हूँ जी? तिलकराज सैनी जी है मेरा नाम। ठीक है जी। आपकी जो शॉप का टाइमिंग है, हाँ जी, वो कितने बजे से कितना बजे रहता है? सुबह 6:30 बजे से लेकर अच्छा जी, रात के 9 बजे तक प्रभु जी। ठीक है। 7 डेज ओपन रहती है दुकान? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। ठीक है। और इसके अलावा आपके पास क्या क्या चीजें हैं जो काफी लोग, जो मतलब चाइनीज की बात करूं या किसी और चीज की, तो उसके बारे में थोड़ा बताइए मेरे को। बर्गर है, ठीक है जी। आमची बम्बई पनीर चीज सैंडविच है। ठीक है जी। सैंडविच 5-6 किस्म के सैंडविच है। ठीक है जी। सिंपल सैंडविच है जो टमाटर खीरा प्याज वाला, मिर्ची वाला। ठीक है जी। सिंपल, उसमें बटर लग के टमाटर खीरा प्याज लगता है, मिर्ची मसाले डलते हैं। ठीक है जी। और अपने पास सीटिंग स्पेस भी है? हाँ जी, हाँ जी, ऊपर बैठने का है। ठीक है। यहाँ भी बैठने का, पीछे किचन भी है। ठीक है जी। हाँ जी। और सबसे पहले मेरे को ये बताइए, जब आपने इस दुकान की बुनियाद खड़ी करी थी, हाँ जी, हाँ जी। तो वो कब करी थी और कैसे आपकी मेहनत यहाँ तक लेके आई आपको? सर प्रभु जी 1983 की बात है जी। अच्छा, 1983 94 की। तो ठीक है जी। हाँ जी, मेरे से पहले मेरे बड़े भैया, अच्छा। उससे पहले बड़े भैया, ठीक है जी। 3 भैया पहले आके, फिर चौथा नंबर मेरा लगा। अच्छा। तब जाके। तो मतलब आप सभी के भाइयों के सपोर्ट से फिर आप अपना कर रहे हैं? हाँ जी, हाँ जी। ठीक है जी। एक फ्रेंच की प्लेट लगाओ बेटा। हाँ जी, वो आप मेरे को एक बार मेकिंग दिखा दीजिए। हाँ जी, हाँ जी। डोंडे फेर देख, फ्रेंच की प्लेट लगा बेटा। और अपनी ना एग्जैक्ट लोकेशन बताओ, जैसे अब हमारी वीडियोस पूरे इंडिया में फैलेगी, हाँ तो जी, आपके पास कैसे, अगर किसी ने पहुंचना है तो ये लोकेशन क्या पड़ती है? ये पुरानी सब्जी मंडी है। ठीक है जी। पुरानी सब्जी मंडी नियर गरल हाई सेकेंडरी स्कूल। ठीक है जी। हाँ जी, वहाँ पे आपकी अपना शॉप पड़ती है? हाँ जी, किस हाँ जी। नाम से शॉप है आपकी? सैनी ब्रेकफास्ट पॉइंट के नाम से जी। ठीक है जी। हाँ जी। तो ये अपना फ्रेंच आमलेट प्रिपेयर हो रहा है। और दोस्तों, मैं काफ़ी जगह पे विजिट किया था मैंने, तो मैंने आज अंकल जी की बेहतरीन तारीफ सुनी थी कि फ्रेंच आमलेट के काफ़ी लोग शौकीन है, और खासकर इनकी कुल्हड़ चाय के। तो कुछ अनोखा जायका मैं आपको आज दिखाने के लिए आया था। अब अंकल जी सामने बना के दिखाएंगे, और साथ में हमारे को दिखाएंगे कुल्हड़ चाय, और आपको इसका टेस्ट दिखाते हैं कैसा है। फ्रेंच आमलेट लगने जा रहा है। ये अपने ब्रेड की स्लाइस आ गई। थाली दे बेटा। अंकल जी, अगर मैं इसकी कीमत की बात करूं, हाँ जी, तो इसकी कीमत क्या रहती है? 120 रुपए जी। 120 रुपए रहती हाँ है। जी, और इसमें भी चॉइस होती है कि अमूल बटर या? हाँ जी, हाँ जी, हाँ। ठीक है। तो अमूल बटर में प्राइस कितना इंक्रीज होता है? अमूल में 130 रुपए का है। ठीक है देसी जी। घी में 120 रुपए का है। ठीक है। हाँ जी। और जैसे अगर ये कुल्हड़ वाली चाय की बात करो, तो उसकी कीमत क्या रहती है? उसकी 35 रुपए प्रभु जी। ठीक है जी। हाँ जी। ये फिक्की बेटा, फिक्की चाय। फिक्की जैन साहब। पीछे दोस्तों क्राउड दिखा दीजिए एक बारी। ऊपर बैठने का भी है, ऊपर बैठने का। ठीक है जी। सिटिंग अप तो संडे को मेन काम होता है। ठीक है संडे जी। को थोड़ा रश ठीक है। ज्यादा, ठीक है जी। पब्लिक दूर दूर से आती ठीक है। है संडे को। अंकल जी, मैं तो आपके बर्गर का बड़ा शौकीन हूँ, हाँ जी, बचपन से ही खाता आ रहा हूँ। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल आ रहे हो प्रभु जी। पहले शायद आप चिप्स का पैकेट देते थे ना साथ में? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। पहले शुरू में पहले आलू सस्ता हुआ करता था, अब आलू महंगा है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। पहले तो थैला भर जाता था। हाँ। थोड़े से में आपको बिल्कुल बिल्कुल भी। ये अपना फ्रेंच आमलेट रेडी हो गया। इसकी कीमत 120 रुपये है। तो दोस्तों, आप अगर गुड़गांव से या पूरे इंडिया की किसी भी लोकेशन से देख रहे हैं, तो मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पे फॉलो कर सकते हैं। और इसके बाद आपको कुल्हड़ वाली चाय दिखाते हैं। एक अनोखी रिकमेंडेशन थी जो मैं आपको लेके आया था आज गुड़गांव में। हम रहते तो गुड़गांव में हैं, लेकिन मैं वीडियोस बना रहा था काफ़ी जगह की, तो हमने गुड़गांव की भी स्टार्टिंग करी है। अच्छा, एक बेहतरीन चीज़ आपको मैं और बताने वाला हूँ कि अगर कभी भी कोई ऐसा इंसान है जिसको मेरी सपोर्ट की ज़रूरत है, तो मैं उसका फ्री ऑफ कॉस्ट प्रमोशन करके जाऊंगा। आप हमारी वीडियो सेक्शन में जाके कमेंट्स, अपनी लोकेशन, अपना मोबाइल नंबर शेयर कर सकते हैं। तो आपको अब अनोखा जायका दिखाते हैं, इसका टेस्ट दिखाते हैं और बताते हैं कैसा। थैंक यू। हाँ जी भाजी, की हाल चाल? वधिया जी वधिया।
आज दोस्तों हम पहुंचे थे सैनी ब्रेकफास्ट एंड कॉर्नर पे, जो कि अपना गुड़गांव सदर बाजार में पड़ता है। इनका बेहतरीन है फ्रेंच आमलेट और साथ में इनकी मिलती है कुल्हड़ वाली चाय। तो मैं आपको एक बेहतरीन जायका दिखाने आया था। सीटिंग स्पेस आप देख सकते हैं इनका चारों तरफ अवेलेबल है। ये हम हैं फर्स्ट फ्लोर के ऊपर। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैं नॉन वेज नहीं खाता, क्योंकि महाकाल की कृपा है अपने ऊपर, तो इसलिए आज हमारा ब्रदर है और आज ब्रदर आपको फ्रेंच आमलेट का टेस्ट दिखाएगा। और अगर मैं इसकी कीमत की बात करूँ तो इस फ्रेंच आमलेट की कीमत पड़ती है 130 रुपये की। 130 रुपये अमूल बटर के साथ रहता है। साथ में हमें मिलती है 2 चटनियाँ, जिसमें ये अपनी रहती है ग्रीन चटनी और साथ में रहती है अपनी टमाटो सॉस। और अभी ब्रदर हमारा आपको फ्रेंच आमलेट का टेस्ट बताएगा, इसका रिव्यू बताएगा और साथ में बताएगा हमें कितने मार्क्स देने चाहिए और प्रॉपर्ली रेकमेंडेड है या नहीं है आपको। तो हमारे वीर जी करिए टेस्ट। करिए टेस्ट। हाँ जी बिल्कुल टेस्ट करिए। ये अपना फ्रेंच आमलेट की कटिंग करिए और अपना सॉसेस लगाइए। हाँ जी ब्रदर कैसा टेस्ट है? बढ़िया भैया, अच्छा बहुत ही बढ़िया है। ठीक है। ऐसा आमलेट तो कोई खाया नहीं हमने। अच्छा तो अरे मजा आ गया। अगर मैं 130 रुपये कीमत की बात करूँ तो वर्थ इट है। वर्थ इट है। ठीक है। तो बेसिकली आपने जैसे दूसरे आमलेट का टेस्ट किया होगा और जैसे स्पेशली आपने यहाँ फ्रेंच आमलेट का टेस्ट किया जो सैनी भैया ऐसा टेस्ट तो हमें कहीं मिला ही नहीं। ठीक है। बहुत जगह आमलेट खाया, बहुत जगह चिकन खाया, लेकिन ठीक है। ऐसा टेस्ट कहीं नहीं मिला हमारा। ठीक है, तो आप बेसिकली थोड़ा सा इसको ओपन करके दिखाइए आमलेट को। हाँ जी इसमें दिखा दीजिए अपना ब्रेड की स्लाइसेस रहती हैं साथ में। स्लाइसेस हैं, प्लस प्याज हैं, हरी मिर्चें हैं, मतलब पूरा लोडेड है। पूरा पावर लोडेड है। ठीक है। लोडेड भैया, पावर लोडेड है। ठीक है। तो अगर मैं इनकी रेटिंग्स की बात करूं तो आप लोगों को रिकमेंड करोगे कि यहाँ पे आए लोग विजिट हाँ करें? जी बिल्कुल आए। ठीक है। इनकी लोकेशन बता दो आप। लोकेशन इसकी पड़ती है सैनी ब्रेकफास्ट कॉर्नर। हाँ जी। अगर मैं आपको बताऊं जैकमपुरा में आपने जैन कचौड़ी वालों का नाम सुना होगा। वहाँ से जब आप अंदर आते हैं पुरानी सब्जी मंडी की तरफ, तो इनकी लोकेशंस हैं काफ़ी फेमस हैं ये। और इनकी चाय की अगर मैं बात करूँ देख लीजिए, इनकी जो चाय है ये 35 रुपये इसका प्राइस रहता है और प्राइस जो है वो बड़ा बेहतरीन है। तो इसलिए दोस्तों कभी भी आप आते हैं तो मेरी रिकमेंडेशन पे प्रॉपर विजिट करिए इनके पास। और हमारी मोर वीडियोस के लिए हमें लाइक फॉलो शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू। थैंक यू। दोस्तों देख लीजिए हम सैनी ब्रेकफास्ट कॉर्नर के ऊपर आए थे, जो कि पड़ता है अपना जैकमपुरा के अंदर। इनकी जो चाय की कीमत की अगर मैं बात करूँ तो 35 रुपीज़ पड़ती है। अभी जैसे मैंने आपको दिखाया है फ्रेंच आमलेट भी यहाँ पे जो बेसिकली बड़ा फेमस है, जिसकी कीमत 130 रुपये रहती है अमूल बटर के साथ। और उसके अलावा डिफरेंट टाइप्स के चाइनीज स्नैक्स मिलते हैं इनके पास, जैसे चाउमीन हो गया, बर्गर हो गया, फ्रेंच फ्राइज हो गए, काफ़ी अल्टीमेट सैंडविच भी मिलते हैं इनके पास। तो प्रॉपर्ली रिकमेंडेशन है। और ये जो 35 रुपीज़ चाय की कॉस्ट है दोस्तों ऐसे नहीं पड़ी, इसका भी कोई रीज़न है। जो यहाँ पे लाइनें लगती हैं सुबह सुबह जब आप आते हैं, तो हम प्रॉपर गुड़गांव एक्सप्लोर कर रहे थे और मेरा यही मकसद था कि मैं कुछ आपको अनोखे से अनोखा जायका दिखा पाऊँ। तो दोस्तों अभी चाय की टेस्टिंग बताता हूँ कैसे। दोस्तों प्रॉपर्ली रिकमेंडेड है चाय पी के दिल खुश हो गया। ऐसी चाय मैंने बचपन से मैं पी थी, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से मैं इनके पास नहीं आया था खाने के लिए। तो अब इन्होंने देख लीजिए साथ में सीटिंग स्पेस है, एसी इनका लगा हुआ है, सामने दिखा दीजिए। तो फर्स्ट फ्लोर ग्राउंड फ्लोर दोनों जगह हैं। कभी भी आप तसल्ली के साथ फैमिली के साथ आते हैं तो एंजॉय कर सकते हैं। और मेरे कहने पे इनका फ्रेंच आमलेट और ये 35 रुपीज़ की चाय जरूर टेस्ट करिएगा। थैंक यू।